रहीम अस्सलाम वालेकुम वीवर, मैं हूं शेफ अफजाल भैया के किचन में खुश आमदीद। आज मैंने बनाया है डेट हनी बन। ये ज़बरदस्त रेसिपी है और आपने इस रेसिपी को लाजमी फॉलो करना है। और आप मेरे लिंक के अंदर चले आना, वहाँ आपको लॉन्ग वीडियो मिल जाएगी और मेरे लिंक के अंदर ही तमाम रेसिपियाँ हैं, जिसमें फ़ास्ट फूड भी है, बेकरी भी है, मिठाई भी है और तमाम रेसिपियाँ। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, बेल आइकन को दबा दिया करें, कमेंट में भी मुझे अपनी राय दिया करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।